First of all, what is animal science? Animal study art of working with farm animals तो ये ऐसी आर्ट है, ऐसा सिस्टम है जिसमें कि हम एनिमल्स के साथ वर्क करते हैं, लेकिन वो एनिमल कौन से होने चाहिए? फार्म एनिमल्स मीन्स ऐसे डोमेस्टिक एनिमल्स जिनको हम डोमेस्टिक बना सकते हैं या उनके कुछ प्रोडक्ट्स यूज कर सकते हैं, ऐसे एनिमल्स को हम फार्म एनिमल्स बोलते हैं। Then animal science, it is the scientific study of the farm animals। जो हमने एनिमल्स रखे हैं अपने पास में कुछ प्रोडक्ट्स को लेने के लिए, प्रोडक्ट्स को प्रोड्यूस करने के लिए, जो उनकी साइंटिफिक स्टडी है, हम उनको एनिमल साइंस बोलते हैं। नेक्स्ट है बायोलॉजी। It is a study of life that seeks to provide an understanding of world और natural world। तो बायोलॉजी एक ऐसी स्टडी है जिसमें कि हम ये देखते हैं कि लाइफ कैसे इवॉल्व हुई, कैसे स्टार्ट हुई नेचुरल वर्ल्ड में, इन सब के बारे में उसकी डिटेल स्टडी है। How life has started, how it is growing, how it has grown, इसके बारे में जब स्टडी करते हैं तो इसको हम बायोलॉजी बोलते हैं। नेक्स्ट हम देखते हैं पहले कि एनिमल हस्बेंड्री या एनिमल साइंस की जो हिस्ट्री क्या है। हमने एनिमल्स को, डोमेस्टिक एनिमल्स को पालना कैसे स्टार्ट किया, हमने अपनी कीपिंग कैसे स्टार्ट की। पहली डोमेस्टिकेशन, ह्यूमन बीइंग्स domesticating animals more than 10,000 years ago, beginning with dogs। तो ह्यूमन ने सबसे पहले डोमेस्टिकेशन स्टार्ट किया, वो 10,000 साल पहले स्टार्ट किया और सबसे पहले उसने डॉग को डोमेस्टिकेट किया, उसने सबसे पहले कुत्ते को पालना स्टार्ट। जो मैंने हिस्ट्री के लेक्चर जिसमें उन्होंने एग्रीकल्चर हिस्ट्री को डिस्कस किया था, उसमें मैंने सभी एनिमल्स की और एग्रीकल्चर की बिगिनिंग के बारे में डिस्कस किया है। अगर आप उसकी डिटेल में देखना चाहते हैं, उसको डिटेल में जानना चाहते हैं, तो प्लीज आप उस वीडियो को रेफर करें जिसमें मैंने एग्रीकल्चर की हिस्ट्री के बारे में डिटेल से डिस्कस किया है। उसके बाद ह्यूमन ने रूमिनेट्स को डोमेस्टिकेट किया। तो रूमिनेट्स कौन से हैं? कैटल्स, शीप एंड गोट, ऐसे जानवर जो रूमिनेशन करते हैं। तो रूमिनेशन क्या है, हम इसके बारे में आगे स्टडी करेंगे। रूमिनेशन क्या है मैं आपको शॉर्ट में बताऊंगी। रूमिनेशन क्या है? तो रूमिनेशन या रूमिनेंट्स वो ऐसे जानवर हैं जिनके स्टमक में 4 पार्ट्स होते हैं। Those animals' stomach is divided into 4 different chambers or 4 different parts। तो इसके 4 पार्ट्स होते हैं, ऐसे एनिमल्स को रूमिनेंट्स बोलते हैं। और इनकी स्पेशलिटी ये होती है कि एनिमल्स खाना खाने के बाद, उनका चारा खाने के बाद च्यूइंग करते हैं या रूमिनेटिंग करते हैं, इसलिए इन जानवरों को रूमिनेंट्स कहा जाता है। Then horse and cattle were domesticated primarily for transportation and draft water purpose। तो सबसे पहले जो horse था और cattle थे, उनको domesticate क्यों किया गया? draft purpose के लिए और transportation में यूज करने के लिए। Early peoples found animals that form large herds or flocks that eat wild and gradual fish are easier to domesticate। तो जो ह्यूमन था उसने देखा कि जो ऐसे जानवर जो कि ग्रुप्स में रहते हैं और डिफरेंट तरह के फीड खाते हैं और मैसिव हार्बिसाइड्स हैं, तो उनको डोमेस्टिकेट किया जा सकता है। तो उन्होंने इस बात का फायदा उठाते हुए डोमेस्टिकेशन स्टार्ट कर दिया कुछ एनिमल्स। That domestication was more than simply taming। Animals are considered to be domesticated man। तो किसी एनिमल को डोमेस्टिकेट कर दिया, उसका कब बताते हैं या कब बोल सकते हैं कि हमने एनिमल्स को डोमेस्टिकेट किया है? When they are kept for a distinct purpose। तो जब वो अलग-अलग पर्पस के लिए रखे जाते हैं। ह्यूमन कंट्रोल दिए ब्रीडिंग। तो जब ह्यूमन है उनकी ब्रीडिंग को कंट्रोल करता है और उसकी जो ब्रीड्स है वो किसको किसमें होनी चाहिए तो उसको कंट्रोल करता है, तो डोमेस्टिकेशन कहा जाता है। Their survival depends on human। और जो उनका सर्वाइवल ह्यूमन के ऊपर डिपेंड होता है। If the human is giving them their food, then they are living। If human stop to give the food, then they will die। Means human are controlling their food also। They develop traits that are not found in the wild। तो जब ह्यूमन ऐसी traits, ऐसे गुण उनमें ला दे,
según cerca delle il governo dell'io del nome dell'ute pochi to un pochino domestic presente domestication se human culture partner domestication allow humans to contain animals with right temperament so animals called right temperament will supply habits giving food supply also food supply container then use animals for companionship, religious purpose and groundwork. Whether human may find it nearly use kirill kulit malkanan rupane, ya uskash may find it malkanan, tonis automatically bote. Integrate the animal seek protection and a constant food supply. तो जब human को इतनी फैसिलिटी animal देते हैं, तो इसके बदले में human उसको प्रोटेक्शन देता है और फीड देता है said to be covered as human workers animals with undesirable traits not allowing them to reproduce और जब human को जब पता चलता है कि ये ट्रेड उसके खाने की नहीं है उसको प्रोडक्ट्स नहीं देनी है then he expels out those undesirable traits and undesirable animals तो जब हम इसकी देखते हैं इसकी डिवाइड में कैसे स्टार्ट हुआ sheep भगवान ने 11,000 साल पहले 11 से 15,000 साल पहले अपने स्टार्ट की जो कैटल को 10,000 से 15,000 साल पहले हमने रखने स्टार्ट की हुआ है गॉड 6,000 से 7,000 ईयर ago pigs 5 to 90,000 years ago horse 5,000 years ago chickens 3,400 years ago and now we are keeping all these animals domestication after animals become domesticated they become dependent on man I said already that animals को हमने domesticate कर दिया तो पूरा डिपेंडेंट हुए ह्यूमन पर क्योंकि अगर ह्यूमन देगा तो खाना फिर तो ही तो जीवित रहेगा अगर उसने खाना देना बंद कर दिया तो he will die पर he will have to feed most can't survive in wild most poultry can fly sheep don't share food cow produce 20,000 pounds of meat per year bird produce 250 eggs per year or 20 in wild animal used as food तो एनिमल्स हैं इसको हम एज ए मीट यूज कर सकते हैं तो मीट में क्या है मसल एंड टिश्यू यूज करते हैं जिसका बीफ पोर्क लैम गॉड पोल्ट्री तो बीफ गाय या भैंस इसको बीफ बोलते हैं पोर्क अपने स्वाइन को बोलते हैं स्वाइन के मीट को बोलते हैं लैम जो बकरी का बच्चा होता है उसको लैम बोलते हैं गॉड जो रेडी चिकन पोल्ट्री रेडी चिकन The most efficient way to get protein, only way to harvest some natural like grass. Milk is a specific source of protein. Cheese, ice cream, and yogurt produced from milk. Egg, pastries, mayonnaise, and custards. The animal used as byproducts. The byproducts animals deposit nuclear their bones. Buttons, glue, mineral supplements for livestock, feed, calcium, etc. बोन से बनते हैं. Then पैसे, chemical, salves, creams, dressings, lubricants, soap, food, ये सब फैट से बनाए जाते हैं जो एनिमल से हार्वेस्ट करते हैं. Then glands से amylase, food additives बनाए जाते हैं. कोलेजन से या कोलेजन से हम connective tissue, joints, glue and gelatin बनाते हैं. Intestinal and somatic tissues हम क्या बनाते हैं? Lunch meats, surgicals such as strings for muscle and support, internal instruments contained from leather. What is the future of animal science? Animal science का future क्या है इसी क्यों स्टडी कर रहे हैं अभी में? तो embryo transport can produce protein costs from 1 cow per year. तो हम animal science की स्टडी क्या कर रहे हैं? इसका future planning क्या है? या इसका हम scope क्या कह सकते हैं क्यों हम स्टडी कर रहे हैं? Embryo transplant ये एक मेथड है जिसके थ्रू हम एक ही गाय से एक ही कैटल से 20 कैटल्स फ्रॉम 1 cow we can produce per year. वैसे तो एक साल में एक गाय एक ही काव का उनको दे देती है लेकिन हम एम्ब्रियो ट्रांसप्लांट करते हैं तो एक ही गाय एक साल में 20 काव्स को दे सकती है. Cloning using an animal cell to grow an identical duplicate animal. तो हम क्लोनिंग की तरफ भी बढ़ रहे हैं कि हम क्लोनिंग करके देख रहे हैं कि we will success in cloning. Then animal farming. Animal farming means producing animals to produce drugs and chemicals. तो animals का यूज क्या करने में कर रहे हैं कि animals
Identify faster poultry species.